दादी की बकरी बहुत सारा दूध देती है। फिर दादी बकरी के दूध का माखन बनाती है और बाजार में बेचने ले जाती है। फिर दादी का माखन लोगों को बहुत पसंद आता है और दादी का माखन तुरंत बिक जाता है। अब दादी के पास बहुत सारे पैसे हो जाते हैं। फिर दादी उन्हीं पैसों से एक मुर्गी को खरीद लाती है। अब दादी के पास एक मुर्गी और बकरी होती है जो दादी दोनों से बहुत प्यार करती है। लेकिन एक दिन मुर्गी बकरी के ऊपर हमला कर देती है जिससे बकरी घायल हो जाती है और दादी मुर्गी को गुस्से में लाठी से पीटकर भगा देती है। फिर दादी बहुत रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब